यूपी एसटीएफ ने अमित सिंह टाटा को लखनऊ से गिरफ्तार कर लिया है। बाहुबलियों के साथ उसके कनेक्शन भी सामने आ रहे हैं। टाटा जौनपुर से राजनीति में आने की तैयारी कर रहा था। इस बीच सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई जिसमें वह कफ सिरप का सरगना कहा जाने वाला शुभम जायसवाल के साथ बैठा हुआ है। शुभम जायसवाल कुछ कर्मचारियों को मार रहा है। जब यह वीडियो वायरल हुई तो पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। इसकी जांच की जा रही है कि यह वीडियो आखिर कहां का है, किसके साथ शुभम जायसवाल मारपीट कर रहा है। उसके साथ यानी शुभम जायसवाल के बगल में अमित सिंह टाटा भी बैठा हुआ है। कुछ लोग शुभम जायसवाल को समझा रहे हैं लेकिन वह कर्मचारियों को पीट रहा है। मामला क्या है, अभी तक इसकी जांच चल रही है। शुभम जायसवाल कफ सिरप व्यापार का किंग पिन कहा जा रहा है। पिछले 1.5 साल में इसके कारण अमित सिंह टाटा ने भी मोटी रकम कमाई, कई कार खरीद ली हैं। अमित सिंह टाटा के खिलाफ कुल 7 मामले दर्ज हैं। अमित सिंह टाटा ने शुभम जायसवाल को लेकर पुलिस को कई जानकारियां भी दी हैं जिसकी जांच और पड़ताल की जा रही है। सूत्र ये भी बता रहे हैं कि शुभम जायसवाल विदेश भाग गया है, शायद वह दुबई भी जा सकता है। उसने अपने व्यापार को विदेशों तक फैला लिया था। जौनपुर में उसकी तगड़ी पैठ बन गई थी क्योंकि कवच के तौर पर उसके साथ अमित सिंह टाटा खड़ा था। अमित सिंह ने शुभम जायसवाल के मार्फत बहुत रकम कमाई, इसीलिए वह अब माफिया से माननीय बनना चाह रहा था। इस बीच जब एसटीएफ ने कार्रवाई कर दी तो उसके सारे सपने टूट गए। सीएम योगी ने भी कफ सिरप मामले को लेकर अधिकारियों और पुलिस प्रशासन को सख्त निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि इस मामले में जितने भी लोग लिप्त हैं उन पर कार्रवाई की जाए, उन्हें सख्त से सख्त सज़ा दिलाई जाए। सपा सांसद वीरेंद्र सिंह ने भी इस मामले को लेकर भाजपा पर तंज कसा है। उन्होंने कहा है सीएम योगी का जीरो टॉलरेंस जो नीति थी वह फेल नज़र आ रही है। पूर्व आईएएस अधिकारी भी इस मामले को लेकर सामने आए हैं। उन्होंने कहा है कि शुभम जायसवाल और उसके गुर्गों पर कार्रवाई की जाए। शुभम जायसवाल अभी कहाँ है, इसकी जांच लगातार चल रही है। इस वीडियो की भी जांच की जा रही है कि आखिर ये वीडियो कहाँ का है। सांसद जी किस विषय को लेकर के आए? देखिए, आज 2 महत्वपूर्ण विषय पर आप लोगों को हमने आमंत्रित किया है। पहला मुद्दा ये है कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में जिस तरीके से मानव जीवन को खतरे में डालने वाला जो सिरप है, उस सिरप का बड़ी मात्रा में पकड़ा जाना और एक सिंडिकेट के रूप में यहाँ से कई प्रदेशों में उसका सप्लाई करना, यहाँ तक कि बांग्लादेश, म्यांमार और अन्य देशों को भी यहाँ से सप्लाई किया जाना, ये कई सवाल खड़े करता है। क्या माननीय प्रधानमंत्री के क्षेत्र में तैनात अधिकारियों के बिना जानकारी के यह संभव है? क्या अधिकारी और राजनेताओं का गठजोड़ इस बात की तरफ इशारा करता है कि कई वर्षों से लगातार हजारों करोड़ रुपए की हेराफेरी
और उसकी काली कमाई का धंधा फल फूल रहा है और उस काली कमाई से कितने अवैध जो है मकान, होटल और तमाम ऐसे निर्माण हो रहे हैं, क्या इसकी भी जानकारी शासन सत्ता को नहीं है? यदि ऐसी जानकारी पुलिस प्रशासन को नहीं है तो ये और भी चिंता का विषय है कि हमारे नाक के नीचे ऐसे तत्व फल फूल रहे हैं जिन पर शिकंजा कसा जाना चाहिए, और वो भी हमारे माननीय प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में हो, तो क्या ये संकेत नहीं करता है कि दिल्ली और लखनऊ के जो सफेद पोश राजनीतिक हैं, क्या उनकी भी हिस्सेदारी इसमें थी? क्या उनकी भी भागीदारी थी? और सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि अभी तक कार्रवाई कितने लोगों पर हुई? क्या वे लोग जो संरक्षण दे रहे थे उन पर कोई कार्रवाई हुई? क्या उन फैक्ट्रियों पर कोई कार्रवाई हुई जिनमें ये दवाइयां निर्मित हो रही हैं थी और आज भी वो निर्मित हो रही हैं? वो मानक के अनुरूप उसकी गुणवत्ता है कि नहीं है? वो मानव जीवन के लिए वो सही है कि नहीं है? आखिर इस बात की जांच कौन करेगा? ये बड़ा चिंता का विषय है। और सबसे बड़ा चिंता का विषय है कि इतने बड़े रैकेट पर कार्रवाई करने के लिए अभी बाबा का बुलडोजर खामोश। कहीं बाबा भी अर्धब में तो नहीं रहे? क्या बाबा भी दबाव में नहीं है? क्या बाबा का बुलडोजर केवल वर्ग विशेष के लिए है? क्या बाबा का बुलडोजर किसी जाति विशेष के लिए है? कि बाबा का बुलडोजर किसी पार्टी से रिलेशन रखने वाले लोगों और कार्यकर्ताओं के लिए है? कि बाबा का बुलडोजर न्याय के लिए? यह तमाशा हम लोग देख रहे हैं और ये भारी चिंता का विषय है, जिसके संदर्भ में आप लोगों को मैंने लाया है। और आपको मैं जानकारी देना चाहूँगा कि इस विषय की गंभीरता को देखते हुए 1 दिसंबर से चलने वाला लोकसभा सेशन में हमने नियम 377 के तहत अग्रिम नोटिस सदन को दे दी है और वह नोटिस हमारी स्वीकृत भी हो गई है और जो संभवतः मंगलवार या बुधवार को सदन के अंदर प्रस्तुत करने का मौका मिलेगा। हम 0 आवर के जरिए यहाँ की कानून व्यवस्था और यहाँ पे पुलिस और नेताओं का जो गठजोड़ है, इसका भी खुलासा मैं सदन के अंदर करूँगा। क्या मांग रखा है आपने? मैं मांग करूँगा वहाँ पे, और मैंने अपने एप्लीकेशन में भी ये दे रखा है कि इसकी सीबीआई से जांच किया जाए, ईडी से जांच कराया जाए। चूंकि ये कई देशों का मामला इसमें जुड़ा हुआ है, इसलिए इसे गंभीरता पूर्वक हमारा गृह मंत्री जो भारत सरकार है वो अपनी निगरानी में और किसी वर्तमान या भूतपूर्व न्यायाधीश के देखरेख में इसकी जांच कराई जाए, उनकी निगरानी में कराई जाए। नहीं तो सभी को आशंका है कि ये केवल लिपापोती होकर रह जाएगा और इसमें माफिया बेदाग छूट जाएंगे और जो पर्दे से पीछे इसको संचालित कर रहे हैं उनके हौसले और बुलंद होंगे और कोई नया खेल जो है बनारस में और खेला जाएगा। कौन है ये पर्दे के पीछे लोग जिनके बारे में? ये काम पुलिस का है, आप भी समझते हैं।
कि बिना संरक्षण के इतना बड़ा खेल इतने वर्षों से माननीय प्रधानमंत्री के क्षेत्र में नहीं खेला जा सकता। सरकार तो अपना काम कर ही रही है। कल अमित सिंह टाटा की गिरफ्तारी भी हुई है लखनऊ में। अमित सिंह टाटा एक मोहरा है। एक प्यादे को गिरफ्तार करके वाहवाही लूटने का जो प्रयास पुलिस कर रही है, उससे संकेत जाता है कि वो बड़े प्लेयर जो पर्दे के पीछे हैं उन पर वो हाथ नहीं डालना चाहिए। बड़े प्लेयर जैसे नाम भैया कुछ नाम खोलना पुलिस का काम है, वो सामने आपके आएगा यदि पुलिस ठीक तरीके से ईमानदारी से काम करे। लेकिन पुलिस भी यदि इन्वॉल्व होगी इसमें तो नाम सामने नहीं आएगा। एसआईटी का गठन हो गया है। एसआईटी का गठन हुआ है, लेकिन एसआईटी के द्वारा जो जांच होगी वो पुलिस के उसके दायरे में पुलिस और प्रशासन आता है कि नहीं आता है। ऐसी जांच, न्यायिक जांच इसकी होनी चाहिए जिसमें सभी लोग इसके दायरे में आवे, चाहे पुलिस हो, चाहे नेता हो, चाहे कोई भी सफेद पोश हो, जिसका खुलासा किया जाना आवश्यक है। संसद जी, एक सवाल और, एसआईआर को लेकर के इस समय बवाल मचा हुआ है। लगातार कांग्रेस से लेकर के आपके यहाँ सपा सुप्रीमो भी उसका विरोध कर रहे हैं। 3 बीएलओ की मौत भी हो गई है इसमें। देखिए, दूसरा जो सवाल आप लोगों को बुलाने का था वो एसआईआर से रिलेटेड था। मेरा मानना ये है कि करीब 50 वर्षों की कवायद के बाद जो सूची तैयार हुई है और उस सूची को एकाएक कंडम कर देना और नई सूची बनाने की जो प्रक्रिया प्रारंभ की गई है, उस प्रक्रिया पर चिंता व्यक्त हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने किया है और मैं भी व्यक्त कर रहा हूं। जो सूची मतदाता सूची 2024 में थी और उसी मतदाता सूची की कोख से सभी सांसदों का जन्म हुआ है। यदि वही कोख अवैध घोषित कर दिया जाए, वही मतदाता सूची अवैध कर दिया जाए, तो क्या उसकी संतानें वैध होंगी? क्या उससे चुना गया जनप्रतिनिधि वैध होगा? तो सबसे पहले उन जनप्रतिनिधियों को भी जो है इस्तीफा दे देना चाहिए, क्योंकि जिस सूची से उनका चुनाव हुआ है, यदि वो अवैध है तो हमारा चुनाव भी अवैध है और इस सबको इस्तीफा दे करके पुनः चुनाव में जाना चाहिए। लेकिन बीजेपी तो लगातार आरोप लगा रही है कि आपको डर सता रहा है। बिहार में हार के बाद विपक्ष को डर सताने लगा है। इस वजह से एसआईआर का विरोध आप लोग कर रहे हैं। चुनाव आयोग को भी आप लोग कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। देखिए, जब लोकतंत्र खतरे में हो और लोकतंत्र में जो स्थापित प्रक्रिया है उस प्रक्रिया का पालन न हो, तो ऐसी परिस्थिति में चिंता होना आवश्यक है। आपने देखा कि 76 करीब 70 लाख मतदाता जिनका नाम बिहार की सूची से काट दिया गया, क्या चुनाव आयोग एफिडेविट देगा कि उस 70 लाख मतदाताओं की सूची जो कटी है उसमें कोई भी मतदाता ऐसा नहीं है जो पात्र है जिसका नाम छूट गया हो? तो ये जिम्मेदारी किसकी है? ये जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है, न कि राजनीतिक दलों की है। ये जिम्मेदारी सरकार की है, सत्ता में बैठे लोगों की है कि एक भी मतदाता जो वैध हो उसका नाम मतदाता सूची से वंचित न किया जा सके, क्योंकि भारत के नागरिकों का यह मौलिक अधिकार है कि उसको मतदान करने से रोका न जाए, उसको मतदान किया जाना चाहिए। और ये साजिश है उन मतदाताओं के साथ जिनका नाम मतदाता सूची से काटा गया और एफिडेविट या कोई भी इसकी जिम्मेदारी लेने के लिए इलेक्शन कमीशन तैयार नहीं है।
हम मांग करते हैं कि इलेक्शन कमीशन इस बात की गारंटी ले कि जो मेरा संविधान कहता है कि वैध मतदाता इलेक्टोरल से वो वंचित न रह जाए, उसकी सूची में नाम आने से वंचित न रह जाए, इसकी जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है। लेकिन उसकी जिम्मेदारी वो लोग राजनीतिक दलों पर डालना चाहते हैं कि जो गलत है। ये प्रक्रिया और ये सारी कवायद इलेक्शन कमीशन के दायरे में आता है और इसमें तमाम बीएलओ ने इतने प्रेशर के अंदर जो काम कर रहे हैं, उन्होंने आत्महत्या कर ली और बहुत लोगों की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है। बहुत से बीएलए हमारे यहाँ भी आकर के मिले हैं, बताते हैं कि किस तरीके से जो है कि अमानवीय व्यवहार और प्रेशर उनके ऊपर डाला जा रहा है और इस दबाव में उनके लिए सहज रूप से काम करना संभव नहीं है। तो मैं मांग करता हूं, मेरे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने मांग किया है कि एसआईआर की प्रक्रिया जो कराई जाए वो पारदर्शी कराई जाए, इसके लिए प्रॉपर समय दिया जाए ताकि ठीक ढंग से मतदाता सूची तैयार हो सके। और जहां तक मेरा मानना है कि पुरानी सूची को अवैध न किया जाए, उसी में संशोधन किया जाए। जो लोग मृतक हैं, जो लोग बाहरी नाम आ गए हैं, जो अपना एड्रेस न दे सके, उनको आप काट दीजिए, लेकिन पूरी की पूरी मतदाता सूची कंडेम कर दीजिए। ये चुने हुए जनप्रतिनिधियों का अपमान है और उसमें माननीय प्रधानमंत्री जी भी आते हैं। तो ऐसी मतदाता सूची को जो अपमानित करने का काम इलेक्शन कमीशन ने किया है, जो 70 वर्षों के कार्यकर्ताओं के लगातार कवायद के बाद जो सूची तैयार हुई है, उस पर सवाल इलेक्शन कमीशन खड़ा कर रहा है, जो निंदा का विषय है और उसको अपने आदेश में संशोधन करना चाहिए। 4 दिसंबर तक क्या लगता है कि समय कुछ कम नहीं है, इसी वजह से ये येलो और आदि मौत, तो ये समय कम होने की वजह से दबाव पड़ रहा है। ये जवाब तो आपको इलेक्शन कमीशन को देना चाहिए कि आखिर उत्तर प्रदेश में 4 दिसंबर तक क्यों? अभी इलेक्शन एक साल बाकी है। तो कुचर्चित कफ सिरप मामले में अमित सिंह टाटा की गिरफ्तारी के क्रम में अब तक सामने आए विभिन्न तथ्यों के मद्देनजर मैंने यूपी के डीजीपी से इस मामले में जौनपुर के पूर्व सांसद श्री धनंजय सिंह की भूमिका की गहन जांच की मांग की है। साथ ही शुभम जायसवाल सहित 3 अभियुक्तों के एसटीएफ और यूपी पुलिस के तमाम सर्वेलेंस के बाद भी दुबई भाग जाने के संबंध में उत्तरदायित्व निर्धारित किए जाने की मांग भी की है।